जिन लोगों के लिए मुंह में दुर्गंध होती है तो उन लोगों के लिए बहुत ही आसान और सस्ता घरेलू नुस्खा है और बहुत ही कारगर और उपयोगी है। तो इनके लिए क्या करना है कि आपने अमरूद के पत्ते लेना है और आपको जो पत्ते लेने हैं वो बहुत ही नरम मुलायम होने चाहिए, कोमल पत्तियां होनी चाहिए और बीच का आप इस तरह से जो लकड़ी जैसी होती है डंठल टाइप का, आप उसे निकाल लीजिए और इसको खूब चबा चबा कर आप इसे इसके पानी को निगल जाइए। आप चाहें तो यदि किसी को कड़वा लग रहा है तो आप थूक भी सकती है, लेकिन जिन लोगों को बहुत ही ज़्यादा खांसी परेशान करती है, बहुत ज़्यादा खांसी परेशान कर रही है, उनको आराम नहीं लग रहा है, तो ऐसे लोगों के लिए ये खूब चबा चबा कर खाइए और गुटक जाइए। ऐसा करने से बहुत ही जल्दी खांसी में आराम लगेगा। तो ये नुस्खा आप ज़रूर आजमाइए और मेरी वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए। थैंक यू।